सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल टेक्ट्रायो को और बेल आइकन को दबाइए टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने। सो गाइस, ये रहा हमारे पास बोट का, आपको देख सकते हैं बोट रॉकर्स 510। इस हेडसेट की बहुत ही आप जानते हो कि चर्चा होती रहती है, बहुत ही लोग इसके बारे में बात करते रहते हैं। ये रही है हमारे पास उसकी बॉक्स। तो बॉक्स को ओपन करने से पहले आपको इसको पहले कुछ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बोट प्लग इन निर्वाणा लिखा हुआ है और पीछे देखेंगे तो कुछ इसके तो फीचर्स दे रखे हैं। माइक्रोफोन विद वॉल्यूम कंट्रोल, प्ले म्यूजिक विद डिवाइस वाया मोबाइल टैबलेट, जो सब जानते हैं। हैंड्स फ्री की भी जो है इन पिकअप एंड डायल की भी ऑप्शन दे रखी है। सॉफ्ट ईयर कप्स फॉर एक्सटेंडेड यूज, कंफर्टेबल विद एंड्रॉइड, iOS एंड विंडोज, बिल्ट इन रिचार्जेबल बैटरी दे रखी है। एंड ये सब कुछ चलिए ठीक है, सब हेडफोन में रहता है। मेन चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, म्यूजिक प्लेबैक 20 आवर्स। 20 आवर्स बहुत ही ज़्यादा टाइम होता है। चार्जिंग में कितनी है? चार्जिंग में थोड़ी ज़्यादा है, मैक्सिमम जहाँ पे लिख रखी है 2.5 आवर्स, थोड़ी ज़्यादा है बट ठीक है, क्योंकि ये अगर 20 आवर्स की दे रही है प्लेबैक तो बहुत ही सही है। स्टैंड बाई टाइम आप देख सकते हैं 250 आवर्स। 250 आवर्स बहुत ही ज़्यादा होता है, आप कैलकुलेट कर सकते हैं कितने दिन हो गए उसमें। फिर इस पैकेज में क्या क्या है, आपको हेडफोन दे रखा है, USB चार्जिंग केबल, ऑडियो केबल दे रखा है। और इस कलर को आप देख सकते हैं, ड्रैगिंग रेड कलर है इसमें इसकी। एंड ये आपको पहले बताना चाहता हूँ, ये जो है 2 कलर और आती है, एक मोल्टन ऑरेंज और फ्यूरियस ब्लू। तो आप चूज कर सकते हैं आपको कौन सा पसंद है। बिना कोई देरी हम इस वीडियो को ओपन करते हैं। सॉरी माफ करिएगा, इस बॉक्स को ओपन करते हैं। एंड ये रहा हमारा बोट का हेडफोन। इसको पहले मैं साइड में रख देता हूँ और क्या है पहले मैं वो दिखा देता हूँ। सो गाइस, ये रहा, आप देख सकते हैं इसके थ्रू आप अपने फ़ोन को 3.5 mm हेडफोन जैक में लगा सकते हैं। और एक जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको आपने हेडफोन के बैक साइड में जो अगर दिया रहेगा तो उसमें इसलिए दिया नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें इंटरनेट लगाना है। सो गाइस, और आप इसमें चार्जिंग करने के लिए आपको USB केबल दे रखा है। आपको अडेप्टर आपके फ़ोन में होगा, आपको सिर्फ उसमें लगा के इसको चार्जिंग के जो पोर्ट यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं USB की, इसमें आप लगा के अपने फ़ोन को, इस USB को अपने फ़ोन के अडेप्टर में लगा देंगे तो जो हेडफोन है तुरंत चार्ज हो जाएगी। एंड गाइज चलिए, तो इस दोनों चीज़ को मैं पहले साइड में रख लेता हूँ और बात करते हैं जो मेन चीज़ है अपनी। मेन चीज़ अपनी क्या है, आप देख सकते हैं बोट रॉकर्स 510। जो आपको लुक देखने को मिल रहा है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में, ग्लासी लुक है। और लुक जो है आपको लुक के साथ साथ जो कंफर्टेबल जो फीलिंग आएगी बहुत ही अच्छी आएगी। ये देखिए, जनरली क्या होता है, लोग जो अपने बाकी कंपनियों के हेडफोन होते हैं उसमें ये चीज़ नहीं रहती है। इससे आपको जो हेड में आप इसे लगाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। आपको कोई भी ऐसा दर्द या फिर कुछ भी होता है, जनरली बहुत लोग कंप्लेन करते हैं कि दर्द होती है उन्हें, जो आपके यहाँ पे प्लास्टिक की वो रहती है, बट यहाँ पे प्लास्टिक की नहीं है, यहाँ पे रबर की एक सॉफ्ट सी, आप कह सकते हैं कितनी ये दब रही है, तो बहुत ही अच्छी फील आपको आएगी। इससे कोई आपको दर्द या फिर कोई कठिनाई यहाँ पे आपको नहीं फेस करने को, प्रॉब्लम को फेस करने को नहीं मिलेगा। एंड आगे बढ़ते हुए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये हमारी लेफ्ट साइड वाली है, यहाँ पे L लिखा हुआ है, इसका मतलब ये लेफ्ट साइड वाली है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक लोगो बनी हुई है, वो की आप देख सकते हैं बोर्ड की तरह है। और क्या है लेफ्ट साइड में यहाँ पे आप 3 पॉइंट, मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जो हेडफोन जैक के लिए आपको लगाना होता है, एक आपको इनपुट यहाँ पे लगाना पड़ेगा और दूसरा आपके फ़ोन में लगाना पड़ता है। एंड बात करते हैं अपने राइट साइड में, तो यहाँ पे राइट साइड आप देख सकते हैं, यहाँ पे राइट साइड लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे वही आपको एक लोगो दिया रखा है। और इसमें आप देख सकते हैं कि आपको अपने म्यूजिक को, प्लेलिस्ट को आपको आगे बढ़ाना है तो आप इसको लेफ्ट साइड के लिए बढ़ा सकते हैं। और पीछे करना है तो इसको, इस बटन को प्रेस करें। राइट करना है तो इस बटन को प्रेस करें। वॉल्यूम अप करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको फ़ोन टच करने की जरूरत ही नहीं है, आप ब्लूटूथ ऑन करके इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और इसका अपने हाथों से आपको फ़ोन जितनी दूर रखी है कोई दिक्कत नहीं है, आपने आराम से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे प्लस वॉल्यूम अप डाउन करना कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो है यहाँ पे आपको लाइट जो है वो ब्लिंक करते रहेगी, कनेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ आपको पहले ही बता दिया, आपको यहाँ पे USB के लिए दे रखा है, आपको चार्ज करना है तो यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो ये जो आपकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छी फील आती है कानों के पास। आपको ऐसा लगेगा कि आप कुछ और, आपको कुछ और आपको फील ही नहीं होगा। जो भी आप गाना सुन रहे हैं तो बहुत ही अच्छा आपको फीलिंग आएगा। और इस साइड वैसे ही है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। और ये देखिए, जैसे जनरली क्या होता है, जो हेडसेट होता है वो ऐसा ही इतना ही
इतना ही लंबा रहता है, बट आप इसे इंक्रीज कर सकते हैं। हल्का सा आप प्रेस करेंगे ऐसे करके दोनों साइड से, ये देखिए। अगर जिनकी जो अपनी हेड है वो थोड़ी लंबी है तो उसको ऐसे करके लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि इस हाइट में तो इसी हाइट में रहेगी, पड़ेगी हो सकती है। एंड मैं आपको ऑनेस्टली बताऊँगा, मैंने इसे यूज़ किया है और यूज़ करने के बाद उसकी मैं आपको पहले अपना रिव्यू देना चाहूँगा। तो ये है रिव्यू कि इसके साउंड की क्वालिटी बहुत ही सही है। लुक के आप पे तो चलिए ठीक है, मेन आपकी क्या होता है, मेन बात होती है कि आपकी साउंड की क्वालिटी साउंड की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और अच्छे दूर रेंज तक आपको ब्लूटूथ भी है जो काम करेगा। वो तो डिपेंड करता है आपके फ़ोन पे ही, बट ऐसा नहीं कि साउंड की क्वालिटी में डिफॉल्ट आती है। साउंड की क्वालिटी वैसी ही रहती है, बहुत ही अच्छी रहती है। और पीछे यहाँ पे आप देख सकते हैं बोट की यहाँ पे आपको ब्रांडिंग की रखी है। तो गाइस मैंने इसे मंगाया है ऑनलाइन फ्लिपकार्ट के थ्रू सेल में, जो मेरे को उस वक्त बहुत ही एक कह सकते हैं एक चीप डील मैंने क्रैक की थी, जिसमें मेरे को बस 1200 माफ करिएगा 1200 में मिल गई थी। एंड बट अभी आप इसे परचेज करना चाहेंगे तो ये 1800-1900 की मिलेगी, जो बहुत कॉस्टली तो नहीं कहूँगा क्योंकि 22,000 के अंदर ये मेरे हिसाब से बेस्ट हेडफोन होगी। और अब मैं तो कहूँगा कि आप इसे प्रीफर करें। जनरली लोग ईयरपॉड यूज़ करते हैं बट उससे ऐसा फीलिंग नहीं आता है। इसे आप लगाएंगे तो आपको बाकी जो आपके आसपास सराउंडिंग्स में क्या चल रहा है आपको कुछ पता नहीं चलेगा। तो गाइज आप इसके जो लिंक रहेगी वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तब से लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड अपने दोस्तों को बताएं इस बोट रॉकर्स 510 के बारे में। एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए गाइज हमारे चैनल साथ बने रहें एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।